वाली हो गई। हाँ देखो, ये देखिए, आप देख रहे हैं नताशा, ये अब बहुत प्यारी बच्ची बन गई है। अपने हाथ से ये नेबुलाइज लेती है। आप नेबुलाइजर क्यों ले रहे हो? क्या हो गया आपको? सर्दी। सर्दी हो गई। इससे नेबुलाइजर से क्या होता है? सर्दी। This is nebulizer machine and this is nebulizer mask. You can put medicine in this mask and the medicine name is Durasal 0.5. Budesal, right? Budesal 0.5 mg for kids। और ये देखिए छोटी बच्ची अपने हाथ से जैसे अपने हाथ से भाप ले रही है, रो भी नहीं रही है। इसे बहुत अच्छा लग रहा है। इससे इसकी नाक खुल जाएगी और इसे अच्छे से नींद आएगी। इसे बिल्कुल सर्दी में इसको बहुत जल्दी फ़र्क पड़ जाएगा। दिन में अगर आप इसको 2 बार लेते हैं 4 to 5 डेज तक, तो आपकी एकदम सर्दी खांसी ठीक हो जाएगी। और ये अभी निकाल रहे हैं, अब थोड़ी देर बाद लेंगे। देखो ये मेडिसिन है, इसमें ज़्यादा देखिए दिख रही है। अभी थोड़ा और लेना पड़ेगा, 2 मिनट बाद लेंगे। तो बात लेंगे तब तक। ये देखिए इतनी जल्दी 2 मिनट हो गए। नताशा ने वापस स्टार्ट करी मशीन, और ये अपने हाथ से पकड़ के अरे वाह यार नट्टू। और मुंह भी खोलती है। यार मुंह खोल के दिखाओ, मुंह में जाने दो ये भाप। इससे क्या हो जाता है नताशा? नेबुलाइजर क्यों लेते हैं? इससे क्या होता है? सर्दी। अपने को अच्छे से नींद आ जाती है। लीजिए और ये वीडियो आप दिखाएंगे। लीजिए, हाँ वेरी गुड वेरी गुड। देखो नानी, नानी एक बार